हेलो एवरीवन। आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ फ्रेंड्स कि आप फेसबुक पर वीडियो अपलोड करते हैं तो उसके बाद फ्रेंड्स वीडियो की साउंड है वो सुनाई नहीं दे रही है, साउंड नहीं आ रही है। सो फ्रेंड्स, आप इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करेंगे एंड कैसे सॉल्व करेंगे, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें एंड वीडियोज़ को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो इसके लिए फ्रेंड्स आपको क्या करना है, अपने मोबाइल की सेटिंग्स को ओपन कर लेना होगा। जैसे ही मोबाइल की सेटिंग्स ओपन करते हैं सो आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस मिल जाता है। सो फ्रेंड्स, यहाँ से आपको एक ऑप्शन मिलता है ऐप्स नेम से, या फिर ये अलग अलग डिवाइस में अलग अलग नेम से भी देखने के लिए मिल सकता है। ऐप्स, एप्लीकेशन, ऐप मैनेजर या फिर ऐप मैनेजमेंट, आपको इस पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे सो आपके मोबाइल की ऑल एप्लीकेशन है यहाँ पर शो होगी। इसके अंदर से आपको फेसबुक एप्लीकेशन है उसको उस पर क्लिक करना होगा। फेसबुक एप्लीकेशन को आप सर्च बार में सर्च भी कर सकते हैं। एंड अब आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस मिलता है। यहाँ से स्टोरेज एंड कैशे पे क्लिक करना है और ओनली क्लियर कैशे पे क्लिक करके आपको कैसे क्लियर कर लेना है। यहाँ पर आपका 0 भी कैसे हो जाएगा। एंड फ्रेंड्स, यहाँ से बैक आके अब आपको यहाँ परमिशंस का ऑप्शन मिलेगा। परमिशंस पे क्लिक करके यहाँ की ऑल परमिशन आपको ऑन कर देनी है, अलाउ कर देनी है फ्रेंड्स। इतना करने के बाद आपको बैक आना है और एक बार आप जिस पोस्ट को वीडियो को अपलोड कर रहे हैं उसका आपकी वीडियोस के या गैलरी के अंदर जाके साउंड सुन लेना होगा। कई बार फ्रेंड्स उसका साउंड बंद रहता है, ऑफ रहता है वीडियोस में, या फिर साउंड ही नहीं रहता है, तो इसलिए भी वो साउंड आपको सुनाई नहीं देता है फेसबुक के अंदर। कई बार ये मिस्टेक हो जाती है, तो आपको गैलरी में जाके या वीडियोज़ के अंदर जाके आपको उस वीडियो का साउंड चेक कर लेना है। साउंड चेक करने के बाद अब आपको फेसबुक एप्लीकेशन ओपन करनी होगी और वहाँ पर फ्रेंड्स आपको आपकी वीडियो है वो अपलोड कर देनी है। जैसे अब आप अपलोड करेंगे तो इजीली है आपकी प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी, आपको साउंड है वो इजीली सुनने में आ जाएगा। वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग इन दिस वीडियो।